हेलो एवरीवन, आपका स्वागत है मेरे चैनल पे। और चलिए आज हम बात करते हैं। जैसे मेरे पास ये हीरो की स्प्लेंडर प्लस बाइक है और इस बाइक में क्या प्रॉब्लम है। चैन की काफी ज्यादा साउंड आ रही है। अभी मैं आपको साउंड सुनाता हूँ। जब पहिया को घुमाते हैं तो यहाँ से क्या करती है, कटर कटर की साउंड करती है। तो वो हम आपको दिखाते हैं कि किस तरीके से इसका साउंड है और किस तरीके से बंद करना चाहिए पहिया घुमा। ये जो आवाज कर रही है बिल्कुल कटर कटर की साउंड कर रही है। तो अगर कटर कटर की साउंड करे तो क्या करना चाहिए वो हम आपको बताते हैं। देखिए, एक होता है कटक कटक की आवाज और एक होता है कर कर की साउंड। अगर कर कर की साउंड करे तो सिर्फ आपको यहाँ पर ऑयल पिला देना है, ठीक है ना। तो ये बंद हो जाएगा, ऑयल को पिले। कटक कटक की साउंड करे तो उस समय क्या करना पड़ेगा, आपको ये लॉक चेंज करना पड़ेगा। और बिल्कुल कर कर की साउंड करे तो उस समय इस पॉकेट आपका खत्म हो जाता है, तब कर कर की साउंड करती है ये। एक कटकट, एक कर कर, एक खटखट। तो ये तीनों साउंड का जो बीमारी है तीन तरह का होता है। एक पहला बीमारी होता है, एक कर कर का जो करता है, यहाँ सूखा हुआ रहता है इसलिए साउंड करती है। और जब खटक खटक की करती है तो उस समय ये लॉक बदलना पड़ता है। और जब खर खर की साउंड करती है तो उस समय इस पॉकेट चेंज करना पड़ता है। तो अभी हम इसका साउंड जो बंद करेंगे तो सिंपली यही तरीका है। यहाँ पर कवर हम हटा रखे, इस तरीके से ऑयलिंग कर देना है। घुमाओ, गियर ऑयल डाल सकते हैं आप, मजा आ जाएगा। और वैसे फिर ऑयल भी डाल सकते हैं, लेकिन ऑयल ज्यादा दिन टिकेगा नहीं, गियर ऑयल काफी दिन टिकेगा। घुमाओ। अभी देखिए, हम एक बार क्या करेंगे, और तेज रफ्तार से घुमाएंगे जो कि बिल्कुल ही साउंड बंद हो जाएगा, मक्खन जैसी साउंड करने लगे, ठीक है ना। अभी मैं फिर से आपको साउंड सुना दूं। अब देखिए, ये बिल्कुल जो है स्मूथ आवाज करने लगी। तो हमारा प्रॉब्लम क्या है, सिर्फ यही का रहता है, यहाँ जो होता है ना सूख जाता है, इसीलिए ऐसा आवाज आता है। अब सिंपली कवर वगैरह फिट करो और कोई तरह का इसमें दिक्कत नहीं है। छोटा सा ही प्रॉब्लम था लेकिन अच्छा नहीं लग रहा था, तो हमने इस प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट कर दिया, ठीक है ना। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर देना, चैनल पर न्यू हो तो सब्सक्राइब कर देना। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं नया टॉपिक के साथ। जब तक के लिए थैंक्स, बाय बाय।